हाय गाइस, वेलकम बैक टू आवर चैनल डीएम नॉलेज। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा पेटीएम से ट्रेन टिकट कैसे बुक करते हैं। फुल डिटेल स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बताऊंगा, इसलिए आप इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिए और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, अपने सभी फ्रेंड्स के साथ शेयर भी करिएगा ताकि उन्हें भी ये जानकारी मिल सके। और चैनल पर नए ऐसी और इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा है, उस पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब करिए। उसके बाद एक बेल आइकन आएगा, उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। सब्सक्राइब करना फ्री है तो जरूर करिए। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो पेटीएम से ट्रेन टिकट बुक करने के लिए सबसे पहले आप अपनी पेटीएम एप्लीकेशन ओपन कर लीजिए। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलेगा मोर का, आपको मोर पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा आपको ट्रेन टिकट का, आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर आपको ऊपर ऑप्शन मिलता है सोर्स स्टेशन का, यहाँ पर क्लिक करना है आपको और यहाँ पर उस स्टेशन का नाम आपको टाइप कर देना है जिस स्टेशन से आप ट्रेन पकड़ना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पे स्टेशन का नाम टाइप कर देता हूँ। टाइप करने के बाद नीचे आपको सजेशन में उस जगह का नाम दिख जाएगा, तो यहाँ से सजेशन वाली लिस्ट से आपको क्लिक करके सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद यहाँ पर डेस्टिनेशन सिटी है, तो यहाँ पर आपको उस जगह का नाम टाइप करना है जहाँ पर आप जाना चाहते हैं, यानी जहाँ भी आपको जाना है उस स्टेशन का नाम यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर कुछ वर्ड टाइप करेंगे नीचे सजेशन में उस जगह का नाम आ जाएगा, तो सिंपली यहाँ से क्लिक करके आप सेलेक्ट कर लीजिए। अब यहाँ पर उसके बाद आपको डेट सेलेक्ट करनी है, तो डेट सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर देखिए छोटा सा आइकॉन मिलता है आपको कैलेंडर का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने जो कैलेंडर है वो ओपन होकर आ जाएगा। यहाँ से जिस भी डेट को आप सफ़र करना चाहते हैं, जर्नी करना चाहते हैं, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे 19 तारीख सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद यहाँ पर नीचे आपको ऑप्शन मिलता है सर्च ट्रेन का, आपको सर्च ट्रेन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद उस रूट पे जितनी भी ट्रेनें चलती हैं वो सभी ट्रेनें यहाँ पर आपको दिखा दी जाएंगी। उन सभी ट्रेनों का नाम आपको देखने को यहाँ पर मिल जाएगा। अब यहाँ से आप जिस भी ट्रेन में सफ़र करना चाहते हैं आप सेलेक्ट कर सकते हैं। जो सबसे ऊपर साइड में लिखा रहता है वो ट्रेन का नाम होता है, उसके साइड में जो लिखा होता है वो ट्रेन का नंबर होता है, और लेफ्ट साइड में जो टाइमिंग दिखाई जा रही है इसका मतलब है आपके ट्रेन की टाइमिंग यही है, इतने बजे ट्रेन आएगी। और उसके बाद जो बीच में टाइम दिखाया जा रहा है ये ट्रेवलिंग टाइम है, यानी इतने देर आपको ट्रेन के अंदर सफ़र करना है। और उसके बाद जो यहाँ पर राइट साइड में टाइमिंग दिखाया जा रहा है इसका मतलब है इस वक्त आपको डेस्टिनेशन पॉइंट पे ट्रेन पहुंचा देगी। तो सबसे पहले आप यहाँ से क्लास सेलेक्ट कर लीजिए, स्लीपर क्लास में आप ट्रैवलिंग करना चाहते हैं या फिर एसी में। तो जहाँ जिस क्लास में आप ट्रैवल करना चाहते हैं आप सबसे पहले यहाँ से सेलेक्ट कर लीजिए। तो मैं यहाँ से स्लीपर क्लास सेलेक्ट कर लेता हूँ। यहाँ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने एक चार्ट जैसा ओपन होकर आ जाएगा और यहाँ पर आपको आगे की और पीछे दोनों डेट की ट्रेनें देखने को मिल जाएंगी। यहाँ पर देखिए मैंने 19 सेलेक्ट किया था, तो 19 के बाद 20, 21, 22, 23, 24 उसके आगे की भी ट्रेन दिखाया जा रहा है। और यहाँ पर देखिए जो GNWR है यानी इसका मतलब है वेटिंग है। और अगर आपका जो टिकट है वो GNWL में रहता है यानी जनरल वेटिंग लिस्ट में रहता है तो उसके चांसेस ज़्यादा रहते हैं कंफर्म होने के। और उसके बाद जो अवेलेबल दिखा रहा है यानी ये अवेलेबल है, इसमें आप आसानी से ट्रेन टिकट बुक कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं 20 तारीख को जो ट्रेन टिकट है वो अवेलेबल है। तो मैं यहाँ पे 20 तारीख को बुक करके आपको दिखा देता हूँ। जिस भी डेट को आपको बुक करना है सिंपली आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर IRCTC की यूज़र ID आपको टाइप कर देनी है। अगर आपके पास यूज़र ID नहीं है IRCTC के तो आप अकाउंट बना लीजिए IRCTC का। अगर आपको बनाना नहीं आता तो मैं आपको बता दूं, इस पर मैंने पहले ही वीडियो बना दी है। ऊपर आई बटन पे आपको लिंक मिल जाएगा, आप चैनल पे विजिट करके भी आप देख सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपनी यूज़र ID टाइप कर देता हूँ। यूज़र ID टाइप करने के बाद साइड में आप देख सकते हैं लिखा हुआ है प्रोसीड, आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने ऐसा इंटरफेस आएगा। अब यहाँ पर आपको ट्रेवलर की इन्फॉर्मेशन फिलअप करनी है। यहाँ पर सबसे पहले आपको जेंडर सेलेक्ट करना है, मेल है या फीमेल। उसके बाद यहाँ पर आपको फुल नेम टाइप करना है और उसके बाद यहाँ पर एज टाइप कर देनी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने नेम सेलेक्ट कर लिया है, उसके बाद एज भी मैंने टाइप कर दी है। उसके बाद यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है नो चॉइस का, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप जहाँ भी सीट लेना चाहते हैं, लोअर में, मिडल में, अपर में, यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं मिडिल सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद नेशनलिटी यहाँ पर क्लिक करके आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं रहने देता हूँ, मेरी इंडिया है, मैं रहने देता हूँ, यहाँ पे पहले से ही टर्न है। उसके बाद यहाँ पर आपको चाइल्ड ऐड कर देना। अगर आपके साथ कोई भी चाइल्ड है जो 0 से लेके 4 ईयर के बीच में है तो यहाँ पे आप ऐड चाइल्ड पे क्लिक करके उससे भी ऐड कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके साथ कोई और भी ट्रैवल कर रहा है जो कि एडल्ट है, 5 ईयर्स से प्लस उसकी एज है, तो यहाँ पे आप ऐड एडल्ट पे क्लिक करके उसकी भी डिटेल फिलअप कर सकते हैं और यहाँ पे एक दूसरा टिकट भी ले सकते हैं। लेकिन मैं यहाँ पर केवल एक लोगों के लिए टिकट बुक कर रहा हूँ, इसलिए मैं यहाँ से कट कर देता हूँ क्योंकि मैं सिर्फ एक लोगों के लिए टिकट बुक कर रहा हूँ। तो मैं कट वाले बटन पे क्लिक कर देता हूँ। यहाँ पर देखिए सिर्फ मैंने एक लोगों की डिटेल फिलअप की है। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। अगर आप यहाँ से IRCTC का एक्सीडेंट इंश्योरेंस लेना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करके आप टिक कर दीजिए। इसका भी अलग से 49 रुपये चार्ज लगेगा, तो मैं इसे रहने देता हूँ, मुझे नहीं चाहिए इंश्योरेंस। उसके बाद नीचे आपको स्क्रॉल करना है, यहाँ पर आपको मोबाइल नंबर मिल जाएगा लिखा और यहाँ पर आपको ईमेल एड्रेस टाइप कर देना है। ये मैं ज़रूरी है टाइप करना, तो आप ईमेल एड्रेस ज़रूर टाइप करिए। उसके बाद नीचे आपको ऑप्शन मिलता है प्रोसीड टू बुक,
तो यहाँ पर आपको प्रोसीड टू बुक पर क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड टू बुक पर क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर कुछ ऐसा इंटरफेस आपको दिखाया जाएगा और फिर आपको कंटिन्यू बुकिंग पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपके सामने फिर से कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको इन्फॉर्मेशन दी जाएगी ट्रेवलर के बारे में। उसके बाद आपको नीचे की तरफ स्क्रॉल करना है। अगर आप अपने वॉलेट्स जो आपके पेटीएम में पैसा पहले से है, अगर आप उसे पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर देखिए आपको ऑप्शन मिलता है फास्ट फॉरवर्ड का। यहाँ पर आप क्लिक कर दीजिए। क्लिक जैसे ही आप करेंगे उसके बाद तुरंत जो आपके पेटीएम वॉलेट का पैसा है वो भी यहाँ पर ऐड हो जाएगा और आप डायरेक्ट अपने पेटीएम वॉलेट से भी पेमेंट कर सकते हैं। लेकिन मैं पेटीएम वॉलेट से नहीं पेमेंट करना चाहता हूँ, इसलिए मैं इसे अनटिक कर देता हूँ। और उसके बाद आपको प्रोसीड टू पे पे क्लिक कर देना है। जैसे आप प्रोसीड टू पे पे क्लिक करेंगे उसके बाद जो पेमेंट पेज है आपके सामने ओपन होके आ जाएगा और यहाँ पर आपको कई सारे ऑप्शन मिल जाते हैं पेमेंट करने के। जिस तरीके से भी आप पेमेंट करना चाहते हैं आप कर सकते हैं। तो जो आपके पेटीएम में पैसा है अगर आप उससे पेमेंट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप टिक कर दीजिए। अगर आप नहीं करना चाहते हैं तो इस टिक को आप क्लिक करके यहाँ से रिमूव कर दीजिए। और उसके बाद अगर आप डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड जिस तरीके से भी पेमेंट करना चाहते हैं आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे डेबिट कार्ड क्लिक कर देता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे जो कार्ड की डिटेल बोल रहा है, मांग रहा है, वो यहाँ पर आपको फिलअप कर देनी है। जैसे कि यहाँ पे कार्ड नंबर आपको टाइप करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको एक्सपायरी डेट टाइप कर देनी है और जो पीछे CVV कोड होता है वो यहाँ पर आपको टाइप कर देना है। उसके बाद यहाँ पर जो ऑप्शन आपको मिलता है पे सिक्योरली का, यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे यहाँ पर आप क्लिक करेंगे सभी डिटेल फिलअप करके जो आपके बैंक से है वो पैसा कट हो जाएगा और जो भी आपका मोबाइल नंबर है और ईमेल एड्रेस है उस पर टिकट सेंड कर दिया जाएगा। आप उसे आसानी से वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं और उसका प्रिंट आउट ले सकते हैं और आप आसानी से ट्रेन में सफ़र कर सकते हैं वही टिकट दिखा करके। तो इस तरीके से आप पेटीएम के थ्रू ट्रेन का टिकट बुक कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगा। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक जरूर करिए, क्योंकि आपके लाइक से हमें मोटिवेशन मिलता है। तो जरूर लाइक करिए और चैनल पे नए हैं और ऐसी और हेल्पफुल वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करना फ्री है। उसके बाद एक बेल आइकन आता है उसे भी प्रेस करिए, तभी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलेगा। सब कुछ करना फ्री है। तो लाइक भी करिए, सब्सक्राइब भी करिए और अगर आपका कोई सवाल है सुझाव तो नीचे कमेंट भी जरूर करिए। मैं मिलता हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।